अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको उन पैगंबर के बारे में बताया जिन्हें नबी इब्ने नबी इबन नबी इबन नबी होने का एजाज़ हासिल हुआ इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहबा कराम में से उन सहाबी के बारे में बताऊँगा जिनके वालिद दादा और परदादा भी सहाबी थे हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग पहले से ही उन सहाबी के बारे में जानते हों उन सहबी का तल्लु कबीले खुराश की शाख बनोइम के एक इंतहाई मज़्ज़ ख़ानदान से था दोस्तों ये ख़ानदान रसूल सल्ला वम के महबूब और खलीफा सैदना हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तन का ख़ानदान है आपके वालद अबू खुहाफा फ़तेह मक् के मौके पर इस्लाम लाए और सहबी होने का शर्फ हासिल हुआ इसी तरह हजरत अबू बकरी रजी अल्लाह तन के बेटों में अब्दुलरहमान बिन अबी बकर और अब्दुल्ला बिन नबी बकर सहाबियत के दर्जे पर फायज हुए जबकि तीसरे बेटे मोहम्मद बिन नबी बकर हिजतलविदा वाले साल यानी दस हिजरी को उस वक्त पैदा हुए जब इनके वालदे हज के सफर पर रवाना हो चुके थे इसी तरह हजरत अब्दुलरमान बिन नबी बकर रजी अल्लाह तनुमा के बेटे अबू अतीक मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान भी सहाबियत के दर्जे पर फायज हुए दोस्तों यही मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान बिन अबी बकर बिन अबी खुआफा वो सहाबी हैं जिनके वालिद दादा और परदादा भी सहाबी थे और इस तरह का एजाज इस उम्मत में और किसी को हासिल ना हो सका अलबत् इसके अलावा हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजियाल वो सहाबी हैं जिन्हें सहाबी इबन सहाबिया इबन सहाबी इबन सहाने का शर्फ हासिल है क्योंकि इनकी वालदा असमा बिनते अबी बकर हजरत अबू बकरीक रजी अल्लाह तन की बेटी थी और इस तरह ये एजाज पाने वाले दोनों सहाबा में हजरत अबू बकरी रजील् तन और उनके वाल मुश्तरक हैं दोस्तों इसके साथ ही ये वीडियो तमाम हुई इसलिए अब इजाजत चाहता हूँ अल्लाम वरम्ह वर्का